नाम है भैया आपका? प्रेम सिंह। प्रेम सिंह। हाँ। कहाँ रहते हो? जगदीशपुर। जगदीशपुर। जी। यहाँ पे क्या करते हैं आप? यहाँ खेती बाड़ी करने के लिए आए हैं। अच्छा, खेती मतलब खेती करते हैं। हाँ जी। तो कैसे खेती करते हैं आप? गेहूँ बोते हैं। अच्छा, मतलब किस तरह से, किसका खेत है ये? ये बेचू का खेत है। बेचू कहाँ के निवासी हैं? ये नसीरपुर के। नसीरपुर के। आपके संग क्या घटना घटी है? ये घटना घटी है, मैं गए थे लाइन जोड़ने। लाइन जोड़ के आया, मेरी मड़ैया बढ़ रही थी। अच्छा। हाँ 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 कहके मैं रामचंद्र चाचा के तुरंत दुकान पे घर पर बैठा था। वहाँ से रामचंद्र चाचा बोले मड़ैया प्रेम तुम्हारी बढ़ रही है। कैसे बरी? तो हम तो जानी नहीं, हम तो तुम्हें नहीं है रहन। अच्छा। और हमसे झगड़ा भाव रहा है प्रदीप से नहीं। प्रदीप से? हाँ। कहाँ के प्रदीप हैं? ये रंडा कौंडर के। रंडा कौंडर के। उनका प्रदीप नाम है। हाँ। पिता का क्या नाम है? गुलाब। रंडा कौंडर के रहे। हाँ। तो काहे को लेके झगड़ा हुआ था? वो हुआ था पैसन के लिए। अच्छा। और ये भी कहा हम तुम्हारे मरवा देंगे और वो सब करा देंगे, मड़ैया फुका देंगे, ये सब बोला। मड़ैया में तुम्हारे क्या क्या रखा था? इसमें बर्तन थे और कपड़ा थे और पंखा था, आर्मेचर थे, 4-5 केबल बंडल रखी थी। अच्छा। कुछ पैसे वगैरह? पैसा वगैरह नहीं थे, हम झूठ नहीं बोलेंगे, कुछ नहीं था। हाँ। अच्छा, तो आपके रंजिश की वजह से बारी गई। अच्छा, किसी ने देखा है इसको फूंकते उस बंदे को? देखा तो नहीं, भागते देखा है। भागते? हाँ। किसने देखा है? चाचा देखी ने? चार्जर वार्जर सब निकाल कर भाग गए। अच्छा, आप देख सकते हैं कि इस वक्त तो हम रंडा कौंडर ग्राम पंचायत में हूँ, खलकत्तूपुरवा बोला जाता है। इस मड़ाई के पास हूँ जहाँ पे धू करके इस मड़ाई जलने लगी है और काफ़ी सामान इसके अंदर आप देख सकते हैं कि बर्तन वगैरह जो भी है, चूल्हा वगैरह सब पड़ा है। और जो बंदा है जो आग लगाया था वो भगा था, वो देखे थे, मगर वो जो देखने वाले थे वो बोलने से असमर्थ है। आप क्या कहेंगे इस बात को लेकर के? उनकी बात को कौन पुष्टि कर सकता है, कौन सही शुद्ध करेगा? तो उनके बीच चलते से हम बात करते हैं। का नाम है? नाम हाँ, नाम बताओ। नाम हाँ, नाम इनका नाम का है? हम नहीं जानते इनका नाम। इनका बौरा सब कहते हैं। बौरा खा नाम बताई तो नाम पूछत है। नाम पूछत है। हाँ, का नाम है? नाव का है? अक्षर बताए दो, लिख के बताओ। लिख के बताइए। प्रेम नाम है। प्रेम नाम है। चलो ठीक है, आप देख सकते हैं कि ये विकलांग हैं जो बोलने से असमर्थ हैं भैया। हालांकि इन्होंने देखा है, मगर अधिकारियों की ये जांच के विषय है। अधिकारी क्या पुष्टि कर रहे हैं, क्या इनकी बात मानने पे आमादा होंगे, जिसको लेकर के हम भैया से और भी बात करते हैं। क्या भैया जी आपने थाने में इसकी एप्लीकेशन दी है? हाँ जी। थाने में दिया है? कहाँ पे दिया था? मुंजाना। अच्छा, मुंजाना चौकी पे दिया है। यहाँ से क्या आश्वासन मिला है तुमको वहाँ से? आश्वासन कहीं अभी हम आ रहे हैं। अभी आ रहे हैं? हाँ। आज ही दिया एप्लीकेशन? आज दिया, शामों को फ़ोन किया था हमने। अच्छा। कहीं एप्लीकेशन दो आके, एप्लीकेशन दे के फिर अभी आ रहा हूँ। नहीं तो ये जो चाचा हैं ये बोलने से असमर्थ हैं, बोल नहीं पा रहे हैं, पर ये बात बता रहे हैं अपनी, तो क्या अधिकारी इसको मानने पे तैयार होंगे? क्यों नहीं मानेंगे? बौरा है, हर चीज़ मानने के लिए अधिकारी तैयार होंगे। हाँ। तो ये पक्का कैसे डाउट कर सकते हैं कि यही ने आप भैया ने गया था? का दूसरे को भी तो आप इशारे में बता सकते हैं? नहीं तो क्या चाचा आप बता दीजिए, इसको बात आप शुद्ध करें। इनकी बात क्या सत्य? थोड़ा इधर आ जाइए। है ना सही? आप बताइए क्या नाम है आपका? हम रहे ना भैया तमार। चलो नाम बता दो, नमो से कोई ख़राब ना होता है। नमो पूछे वाला हर इंसान का कर्तव्य होता है, बता देना भी चाहिए, हम कोई उसमें बात नहीं है। मगर ये चीज़ हम आपसे ये पूछना चाहते हैं कि आप कहाँ रहते हैं? हम तो यह गाँव में रहते हैं। यह गाँव में रहते हो? और मड़ैया के गाँव से आपकी दूरी कितनी होगी? दूरी अभी है मामूली करीब 200 मीटर। हद है, 200 ने 100 मीटर क्या आपकी मड़ाई से, और 200 मीटर ये जो गांव आप सामने देख रहे हैं, मड़ाई से यहाँ से कहीं 200 मीटर की 100 मीटर की दूरी पे है आपका घर है। फूंक रहा होगा तो किसी ने आप देखा है? हम लोग खेतवा रहे हैं सब लोग। अच्छा, खेत में रहे, टराली में घूम कटवा रहे, तो लदवा के जैसे धुआं ले आए तो देखे मड़ैया जल रही है। तो वो
आदमी जुटे थे तो हम अपन गल्ला गिरवा लगे, जड़ गया तो क्या करी हम वहाँ जाके। अच्छा अच्छा। पूरा जरी गया है। तो ये तो भैया बता रहे हैं हमारी उनकी रंजिश थी, क्यों रंजिश की वजह से झगड़ा हुआ था। अभी हम हाँ? कल भी उनके दरवाजे पे झगड़ा हुआ भैया था। रहे, अभी पैसा के क्या कारण नहीं है कि झगड़ा किए हैं, का किए हैं। पैसा के कारण तो झगड़ा अब हुआ था। इनकी बात अधिकारी मानेंगे, आप क्या कहेंगे इसकी बात के ऊपर? क्या भैया- उनको भी कह सकते हैं, कभी दूसरों को भी तो इशारे में बता सकते हैं। अब इनके बात जब बोलते नहीं है हाँ। तो का कोई बताई हैं? हैं? तो बात इनकी- तो सही बतावत है, हाँ, बाकी के बात के कोई मानो अधिकारी जो करे तब न, माने तब ना। तब न इन बात सही कहत है। हाँ, हाँ, बात बिल्कुल हकीकत है। बतावत है हकीकत। अच्छा, ये राहत कहाँ है? हिये रहत है। अच्छा, ये ये घर रहा मरैया है। फूक दिन गए रहे। एहो को मरैया मरैया फूकाई पे गए रहे किने? तुमरी मड़े फूकी गई रहा है। हाँ, के फूका रहा अब? नमवा ना जाना था। हम उलचित रहे, पानी बुझाइत रहे। अच्छा अच्छा। हाँ। तो इनकी बात करे, शुद्ध करे के लिए आप बोलो कि ये क्या बोल रहे हैं ये? इनकी जो मरैया भरी, अच्छा। तो हम वहाँ पे पहुँचे तो ये बुझा रहे, तो ये मुड़े फाड़ के बैठ गया, क्या मेरा पैसा जल गया, सब कुछ जल गया बिल्कुल। अब फिर जब नई मरैया छाए की कोशिश की, हाँ। फिर भी उसकी मरैया फूंकने के लिए राखी की जो रुई होती है कंडी पे रख के मरैया के पांजे रख दिया गया। अच्छा। इसकी मरैया पे। अच्छा, तो इनकी मड़ैया फूका तुम देखे हो कि पर गा है ऐसे गोवा भाग गोवा? अच्छा, नाम मालूम है? नाम मुझे बोल रहे के तो अच्छा, इधर भाग गोवा? हाँ, सीधे भाग के गया। सीधे? उसका घर कहाँ है? और हम पूछो अबे बताइए, घर पूछा तो घर कहाँ? अच्छा, घर कहाँ हाँ हाँ हाँ, पूछो घर का। घर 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 उका उका जलाई से तक भगा है। कहाँ घर कहाँ घर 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 उका घर। तुम बताओ, तुम बोलो, आप बोलो, शुद्ध करो इनकी बात को, आप बताओ। हम बोले हमारे देखो हम कर नो फंस तू करो। अरे तू नहीं नहीं, ये जो बात कह रहे हैं इस बात को आप शुद्ध करिए, क्योंकि हमको नॉलेज नहीं है इनके बारे में। हाथ दिखावे तब ना हम शुद्ध करी। हाँ, जब हाथ दिखावे- इधर बात करो, इधर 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 बात करो। उसका घर कहाँ है? घर कहाँ घर राहत कहाँ है? जो फूकी सुका घर कहाँ है? पूछो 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 पूछो। ओए, जो फूकी सुका घर कहाँ है? घर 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 कहाँ है? कौन घर है बताई दे हाथ में। घर इधर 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 ऊपर वो है को। बताओ घर। तुम देखे हो? देखी नहीं। भैया के बात के कोई विश्वास ना है। देखो तो क्या बतावत है। स्टार के बिगी सही हूँ। ये सब निकाल के है भी इंग्लिश से। हाँ, हाँ। ये क्या बता रहे हैं भैया, आप बताओ क्या बता रहे हैं? ये बतावत है कि हम निकाल सब बीगे हैं। अच्छा, हाँ मतलब जब आग लगी रहा इसके अंदर। हाँ अच्छा, ऐसे जब बता रहे हैं, हाँ। शुद्ध कर रहे हैं, हाँ। मगर वो नहीं शुद्ध हुआ है कि किसने फूंका है। ये पहचान रहे हैं मगर नाम नहीं बता रहे हैं। नाम नहीं बोल ना बताई पा रहा। रहा तो क्या करे? जानत है बाकी बतावत नहीं। जरी गए हम अच्छा अच्छा, जरी जर के गए, नहीं चेते। हाँ। जर गए हो। हाँ, ऐसे थे। चलो ठीक है, आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे जो भैया ने बता रहे थे उनकी बैठ ली गई, मगर जो ग्रामीण है उनसे भी बात किया गया तो उनकी बात को शुद्ध करने में लगे रहे, पर पूरी जानकारी नहीं जुटा मिली। हालांकि जो उनके पीड़ित हैं उनसे तो बात कर ली गई है, उन्होंने एप्लीकेशन भी थाने में दिया है, पर अभी तक कोई जांच नहीं हुई है, न ही कोई कार्रवाई की गई है। बिजली साथ खा गई हो तो हम अपने के कहीं लइकन का तार अपने की तरह खिंचवा तो बोलावा पर हमके हमारा घर जल जाए घर घर जाए तो जल जाए घर द्वार सब। चाची क्या बता रहे हैं? ये मैंने बताया थे कि हमारे घर पर ही रहा। हाँ अच्छा, आपके घर पर रहा है? हाँ। अच्छा, तब मैंने जब जर तब पहले ही चल आई नहीं हमारे सास को पहले कि हम 3 छोड़ बैठल नहीं आ आई बेचारा भाग लिया गन संजोग तो नहीं समय पे जरूरत। कल झगड़ा हो रहा है। हां ये बताओ कि मैंने अच्छा, ये चीज़ बता रहे हैं। हां ये हमारे घर पर लोग बात कि हमारे ये कोई देखबो की रे चाची? ये बतावत है कि भाग गल देखल ही बतावत। हाँ, भाग गए। कहत रही ये हाँ, कि कोई रहल है भाग गल है। अच्छा अच्छा, आ 4 दिन ओकर नमवा नहीं मालूम है? बताइए
अपने के घर में ई रहल बैठ हम पोता है एगो छोटी 2 महीना का वो जी, जी जी। चलावत रहना जाके आज तमने समय पे यही ना हमने तो कुछ बैठ के अंगना बैठल जब अब बैठ कैसे उजियार लौका था। ठीक।